आपके मोबाइल में अगर साउंड नहीं सुनाई दे रहा है तो आप अपने साउंड को 5 गुना बढ़ा सकते हैं सिर्फ एक सेटिंग से। अगर आप वीडियो देखते हैं या आपके मोबाइल पे फ़ोन आता है तो आवाज़ नहीं सुनाई देता है, तो आपका जो साउंड है वो आपके सेटिंग से ख़राब हो गया है। तो आप उसे आसानी से सेट कर सकते हैं और उसे साउंड को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल के जो साउंड है उसको ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, यानी कि 5 गुना अपने साउंड को बढ़ा सकते हैं। कोई भी गाना आप सुनेंगे या देखेंगे तो आवाज़ सुनाई देगा, और वीडियो भी देखेंगे तो आवाज़ सुनाई देगा, और फ़ोन भी आएगा तो आवाज़ सुनाई देगा। तो कंप्लीट आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा आसान ट्रिक, सिर्फ आपके मोबाइल से आप अपने सेटिंग से कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप इस वीडियो में बने रहिएगा, और अभी तक मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक करके और साथ में सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपके फ़ोन में आना है और यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारे फ़ोन में सेटिंग है, ठीक इसी प्रकार आपके फ़ोन में सेटिंग होगा। ठीक है, अब यहाँ आपको क्लिक करना है सेटिंग में, और सेटिंग पे जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद इस प्रकार आपको ऑप्शन दिखाई देगा। ऊपर सेटिंग्स लिखा हुआ दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है साउंड। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने लिख दिया है साउंड। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, आपको दिखाई देगा सिस्टम साउंड का ऑप्शन, तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा फिर से सिस्टम साउंड, तो आपको इस पे क्लिक करना है। तो हम इस पे क्लिक करेंगे। ठीक है, और यहाँ पे सिस्टम साउंड वॉल्यूम का ऑप्शन है, इसको पूरा फुल कर देना है। तो यहाँ पे अभी फुल नहीं होगा तो आपको थोड़ा सा आपको बाहर आना है, और यहाँ पे जो वॉल्यूम का ऑप्शन है, वॉल्यूम माने आवाज़ बढ़ाना, सिस्टम साउंड के नीचे तो आपको वॉल्यूम के ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आवाज़ फुल कर देना है। और फुल करने के बाद आपको फिर से इसी में ऑप्शन में आना है, वॉल्यूम के ऑप्शन में, और आवाज़ इसका फुल करने के बाद मीडिया का भी आवाज़, और फुल करने के बाद यहाँ पे हम कम कर देते हैं और सबका आवाज़ फुल करेंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे कि रिंगटोन, यानी कि जब हमारे मोबाइल पे फ़ोन आता है तो उसका आवाज़ फुल है, हमने कर दिया। उसके बाद मीडिया, जब हम वीडियो देखेंगे या गाना सुनेंगे उसका आवाज़ फुल रहेगा। नोटिफिकेशन, जब हमारे मोबाइल पे कोई भी नोटिफिकेशन आएगा उसका आवाज़ सुनाई देगा। सिस्टम वॉल्यूम, हमारे फ़ोन में कोई भी ऐप हम जब चलाएंगे उसका भी आवाज़ सुनाई देगा। तो यहाँ से आपको ये रिंगटोन, मीडिया, नोटिफिकेशन, सिस्टम, उसके बाद यहाँ पे नीचे यूज वॉल्यूम बटन फॉर मीडिया का ऑप्शन है, इसको ऑन कर देना है। ठीक है, यहाँ पे इतना आपको देख लेना है ध्यानपूर्वक और आपके फ़ोन में पूरा फुल कर देना है। और इधर से आपको बाहर आना है, और बाहर आने के बाद यहाँ पे साउंड विद द रिंग का ऑप्शन है, इसको ऑन रखना है और साउंड में रहना चाहिए। यहाँ पे साउंड में फर्स्ट में क्लिक किया गया है। अब आपको इधर से बाहर आ जाना है। ठीक है, और इसी प्रकार आपके फ़ोन में सेटिंग करना है और आपका साउंड 5 गुना बढ़ जाएगा। तो ये कमाल का ट्रिक है और आसान ट्रिक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी प्रकार आप अपना साउंड बढ़ा लीजिएगा। थैंक यू सो मच।